नमस्ते मित्रों, मैं डॉक्टर भारती चुनीबाई भट्ट आज आपको खांसी के बारे में कुछ बातें बताना चाहती हूँ। वैसे तो आप सोचेंगे खांसी तो एक सामान्य बात है, कभी भी हो सकती है और कभी भी मिट जाती है। लेकिन खांसी यदि आपने उसको अपने शरीर में जगह दे रखी और उसका सही उपचार नहीं किया तो यह खांसी विविध प्रकार के रोग उत्पन्न कर देती है। इसीलिए सामान्य खांसी होते ही आपको उसका सही इलाज करना चाहिए। अब पहले हम ये जानें कि खांसी क्यों होती है। तो होने के कई कारण हैं। जो सामान्य खांसी हम कहते हैं वह आप कहीं गए, बहुत ठंडा खा लिया या पी लिया, उस वजह से भी, या तो ठंडी की ऋतु है और थोड़ी ठंडी आपको बाहर की लग गई तो भी जो कफ उत्पन्न होता है तो निकालने के लिए खांसी हो ही जाती है। वह खांसी 2-4 दिन में मिट जाती है। अब ये खांसी जब आती है तो हमें क्या करना चाहिए। तो सामान्य खांसी किसी को भी हो सकती है, तो हर घर में आयुर्वेद की कुछ दवाइयाँ आपको रखनी चाहिए। जैसे सीतोपल आदि चूर्ण है, सामान्य खांसी हो जाए, सर्दी है, कंटकारी लवण है, वह भी उपयोगी है। और सबसे बढ़िया है सूखा आदू यानी सूंठ का पाउडर। ये सब बातें यदि आप घर में ही समझ ले तो सामान्य खांसी तुरंत मिट जाती है। आपको उसके लिए कोई डॉक्टर के पास जाना जरूरी नहीं होता। अंदर जो कफ उत्पन्न हुआ है वो निकल जाए, खांसी अपने आप मिट जाती है। हाँ, ध्यान इतना रखना है कि तब क्या खाए क्या न खाए। खांसी जब हुई है तो आपको ठंडी चीजें न खानी चाहिए ताकि आपका कफ जल्दी निकल जाए और आपको खांसी मिट जाए। सीतोपल आदि चूर्ण खास उसके लिए ही है। थोड़ा सा लेके शहद में चाट जाइए, 2 दिन में खांसी मिट जाएगी। लेकिन यदि आपने उसका उपचार ना किया और खांसी आ रही है और आप बोलते हैं कि 2 दिन में अपने आप मिट जाएगी, तो ये आप गलत सोच रहे हैं। क्योंकि आप खांसी का यदि इलाज नहीं करेंगे और बार बार आपको खांसी होती रहेगी, हर महीने 1-2 बार, तो धीरे धीरे वह खांसी आपकी डाइजेस्ट सिस्टम को असर करके आपको श्वास के रोगी बना देगी। श्वास का मतलब है अस्थमा, वह भी खांसी का ही एक प्रकार है। आपने अस्थमा के पेशेंटों को देखे होंगे, वो खांसते खांसते लोटपोट हो जाते हैं, नींद बराबर नहीं आती, आधी रात को जाग के बैठ जाते हैं और अपने कंधे ऊपर उठा के वो सांस भरने की कोशिश करते हैं। क्यों सांस नहीं आती है? उसके अंदर पूरी पहुंचती नहीं है और तब एक आवाज सी आती है जो सांस के रोगी की खास खासियत है। साई साई आवाज के साथ उनकी सांस बाहर आती है। वह क्यों आती है, इसके लिए भी आयुर्वेद में बताया गया है। हमारे फेफड़ों में जो हवा जाती है, उनकी जो नलियां होती है, जो वायु को वहन करती है, वो बहुत ही नाजुक होती है। उस नलियों के ऊपर छोटी छोटी ग्रंथियां होती है। वह ग्रंथियां जब बिगड़ जाती है यानी वो बीमार पड़ जाती है तो वो नली के ऊपर दबाव डालती है और तब हमारी जो सांस बाहर निकलती है उसमें आवाज आ जाती है। जो सरलता से हम नॉर्मल व्यक्ति सांस लेती है वैसे श्वास वो लोग नहीं ले सकते हैं। अब बोलेंगे कि ये रोग कोई बीमारी थोड़ी है। तो जिसको अस्थमा का रोग है वो जल्दी मरते नहीं है, क्योंकि अस्थमा
मृत्यु नहीं लाता है, लेकिन यह रोग इंसान मरे तब तक उसका साथ भी नहीं छोड़ता है, यानी मरते दम तक वह इसी रोग का भोगी बने रहता है। यदि आप शुरुआत से खांसी को कंट्रोल करेंगे, खांसी क्यों होती है वह सोचकर उस खान पान को त्यज दें, तो आपको अस्थमा कभी नहीं होगा और आपका शरीर स्वस्थ रहेगा। अस्थमा के रोगी वीक हो जाते हैं खांसते खांसते, क्योंकि उसका खाना पचता नहीं है, रस बराबर बनता नहीं है और शक्ति क्षीण होती जाती है। वो जीते तो बहुत है, लंबा आयुष्य, लेकिन मरते मरते जीते हैं। यदि आपको ऐसा जीवन नहीं जीना है तो आप खांसी को तिलांजलि दें। जरा भी खांसी आए तुरंत उसका उपचार करें। मित्रों, इस कड़ी में हमने 2 प्रकार की खांसी के बारे में आपको बताया। सामान्य खांसी यदि बढ़ती है तो और कितने प्रकार की खांसी उत्पन्न हो जाती है, वो बाकी की 2 प्रकार की खांसी और चुंबक चिकित्सा से कैसे इलाज किया जाए वह हम आपको अगली कड़ी में बताएंगे। नमस्ते, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए और बार बार हमसे मिलते रहिए।